दोस्तों नमस्कार, सुप्रभात। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों के हमारे YouTube चैनल आकाश हेल्थ केयर सेंटर में। और मैं हूं आप सबका दोस्त डॉक्टर JK सिंह। आज का विषय है पिप्लियासो सिरप। यह एक आयुर्वेदिक सिरप है और इसे कई जड़ी बूटियों के मिश्रण से तैयार किया जाता है। इस दवा का उपयोग कफ खांसी को ठीक करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा शारीरिक कमजोरी, मांसपेशियों को कमजोरी की यह दवा दूर करता है। पाचन क्रिया में सहायता करता है, आंतों में सुधार करता है, आंतों को सूजन को ठीक करता है, लीवर को मजबूत बनाता है, भूख को बढ़ा देता है, पेट की गांठ यानी ट्यूमर को यह दवा दूर करने में सहायता करता है, वजन में वृद्धि करता है, खून में वृद्धि करता है और बवासीर जैसे घटिया बीमारी को भी यह दवा दूर करने में सहायता प्रदान करता है। दोस्तों अधिक जानकारी हेतु हमारे नंबर पे कॉल करें या हमसे मिलें। इस दवा का डोज 15 से 20 ml दवा सुबह शाम खाना खाने के बाद बराबर पानी मिलाकर लेना चाहिए। अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आप लोग हमारे वीडियो को कहां से देख रहे हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।